क्या आप भी ऐसे ही छींकते हैं? लेकिन कभी आपने सोचा है कि आप छींकते क्यों हैं? बेसिकली इट इज अ सेल्फ क्लीनिंग मैकेनिज्म ऑफ योर नोज। यानी जब भी आप सांस लेते हैं या किसी ऐसी जगह होते हैं जहाँ पे डस्ट, पोलन या स्मोक वगैरह आप इनहेल करते हैं, तो आपके नोज के अंदर मौजूद सीलिया एक्टिव हो जाते हैं और यही सीलिया आपके ब्रेन को सिग्नल भेजते हैं कि इस तरह के फॉरेन पार्टिकल्स को जल्दी से बॉडी से रिमूव किया जाए। और इसी सिग्नल के रिस्पॉन्स में आपका ब्रेन आपके लंग्स की मदद से आपको छींकने पे मजबूर करता है और यूं आपकी बॉडी से डस्ट जैसे फॉरेन पार्टिकल रिमूव हो जाते हैं। तो आइंदा जब भी छींक आए तो उसको रोकिए मत, बल्कि इसकी मदद से अपनी बॉडी को डस्ट पार्टिकल से आजाद करें। लेकिन जाते जाते टैग करो उस दोस्त को जिसकी छींक से पूरा मोहल्ला हिल जाता है। ये था आज का 1 मिनट। मिलते हैं अगले वीडियो में।